बुखार खांसी की दवा लेने आए मरीज तो फार्मासिस्ट करें 1800-180-5146 पर फोन। प्रदेश सरकार ने जारी की नई हेल्पलाइन। आशा, एएनएम और आंगनबाड़ी कार्यकर्तियों को भी देना होगी सूचना। बरेली 11 जून 2020। कोरोना के लक्षण वाले सभी मरीजों को सरकारी अस्पताल तक लाने के उद्देश्य से प्रदेश सरकार ने एक और हेल्पलाइन 1800-180-5146 जारी किया है। यह हेल्पलाइन सिर्फ प्राइवेट मेडिकल स्टोर चला रहे फार्मासिस्ट, आशा, एएनएम व आंगनबाड़ी के लिए होगी। प्रमुख सचिव स्वास्थ्य अमित मोहन प्रसाद ने कहा कि कोरोना पर अंकुश तभी लगाया जा सकता है जब इसके लक्षण वाले किसी भी व्यक्ति को फौरन अस्पताल लाया जाए, टेस्ट हो और अगर पॉजिटिव है तो तुरंत इलाज शुरू हो। राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के जिला समुदाय प्रक्रिया प्रबंधक DCPM जितेंद्र सिंह ने कहा कि बहुत से लोग बुखार खांसी की दवा मेडिकल स्टोर से लेते हैं। मेडिकल स्टोर के फार्मासिस्ट को ऐसे किसी भी व्यक्ति की डिटेल इस हेल्पलाइन नंबर पर बताना है। इससे हम उस शख्स को फॉलो अप कर सकेंगे और अगर वे कोरोना के लक्षण की गिरफ्त में आता है तो उसका इलाज करवा सकेंगे। इस पर प्राइवेट फार्मासिस्ट के अलावा आशा, एएनएम और आंगनबाड़ी कॉल कर सकेंगी। आशा, एएनएम और आंगनबाड़ी भी अपने संपर्क में आए किसी भी बुखार खांसी के लक्षण वाले व्यक्ति के बारे में इस हेल्पलाइन पर सूचित कर सकेंगी। आम जनता के लिए पहले से ही हेल्पलाइन नंबर 1800-180-5145 चल रही है जिस पर वे अपनी समस्या बयान कर सकते हैं। भानु मिश्रा, फाउंडर CEO चाणक्य की आवाज न्यूज नेटवर्क।